दोस्तों आज हमारे पास है सुजुकी एक्सेस 125। आप देख सकते हैं आज हम इसका सर्विस रिमाइंडर हटाएंगे और आपको हटाना सिखाएंगे। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑयल चेंज। इस ऑयल चेंज को हमें कैसे हटाना है मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इग्निशन स्विच को ऑफ करना है। ये हमने इग्निशन स्विच को ऑफ कर दिया है। अब हमें क्या करना है, इस बटन को दबा के रखना है। मीटर के अंदर जो है इसको 4 से 5 सेकेंड दबा के रखना है और उसके बाद हमें इग्निशन स्विच को ऑन कर देना है। तो अब हम इग्निशन स्विच को ऑन करेंगे तो देख सकते हैं हमने इग्निशन स्विच को ऑन कर दिया है और बटन को दबा के रखना है, छोड़ना नहीं है जब तक कि वो हट ना जाए। अब देख सकते हैं ये ऑयल चेंज जो लिखा हुआ है बंद चालू होने लगा है। अब बंद चालू होने के बाद देख सकते हैं ये गायब हो गया। देख सकते हैं ऑयल चेंज लिखा हुआ कितनी आसानी से हट गया।